वनानां पतये नमो नमो रोहिताय स्थपतये वृक्षाणां पतये नमो नमो मन्त्रिणे वाणिजाय कक्षाणां पतये नमो नमो। भारत में बेर की अनेक प्रजातियां पाई जाती हैं। बेर के पत्तों के आकार तथा फलों के आकार अनुसार हम उन्हें जान सकते हैं। महाराष्ट्र में कुछ छोटे से शुभ भी मिलते हैं बेर के, उन्हें बोरटी भी कहा जाता है। वैसे बद्रीनाथ में भी जो नर नारायण ऋषि ने तप किया था, वहाँ पहले बेर का बहुत बड़ा जंगल था। उसी कारण उसे बद्री धाम ऐसे नाम पड़ा। तो आज हम इस बेर के बारे में कुछ जानकारी आपसे मैं ये YouTube के माध्यम से शेयर करूँगा। ये कटबेर है। ये मध्यम आकार के बेर है, आप देख सकते हो। ये उनमें बहुत सारी प्रजातियों के अनुसार उनकी जो स्वाद है उसमें कोई खट्टे रहते हैं तो कोई मीठे रहते हैं। ये मीठे बेर है। इनके फल भी अगर कच्चे भी रहेंगे तो भी ये मीठे लगते हैं, यानी कड़वे ऐसे कसेले नहीं लगते। कुछ बेर कसेले स्वाद के होते हैं, कुछ बहुत ही खट्टे रहते हैं। तो ये थोड़े से खट्टे लेकिन मधुर और शीतल है। बेर वैसे तो प्राकृतिक रूप में देखा जाए तो बेर जो है वो शीतल है शरीर के लिए, और वीर्य वृद्धिकारक है। पर ये सावधानी बरतना जरूरी है कि जिनको कफ प्रवृत्ति है तो बेर से खांसी हो सकती है, कफ की वृद्धि होती है। ये बेर के जो छाल है, अगर इसका क्वाथ दही के साथ लिया जाए, यानी बेर को ये जो छाल निकाल कर पीस कर अगर पानी में उबाल कर उसका, जैसे हम खैर का कत्था बनता है ना जो हम पान में लेते हैं, वैसे इसका सफ़ेद कत्था बनता है। वो अगर दही के साथ लेते हैं तो नपुंसकता आती है। और बेर शीतल होने की वजह से पित्त का शामक है और वात का भी ये शमन करता है। अगर बेल के पत्तों का काढ़ा बना के आप उनसे वो काढ़े से गरारे करते हो तो मुंह के छाले जो है वो जाएंगे तथा आपका कंठ जो है वो मधुर हो जाएगा। इसकी पत्तियों चबाकर रस गिलने से कंठ जो है मधुर होता है। इसमें भरपूर मात्रा में क्षार है, विटामिन से, तथा हमारे रक्त का शोधन भी करता है। बाजीकरण के लिए इसका जो बीच का जो गिर है, जो अंदर का जो गुर्दा रहता है, वो उसके साथ अगर आप दूध के साथ हर रोज़ आप लेते हैं तो उसके 1 महीने में आपका जो है जो वीर्य स्तंभन होके जो लिंग है वो शिथिल नहीं होगा और संभोग में सम्राट हो गए। अगर आपको खांसी है तो थोड़ा सा मनसिल पानी में पीसकर वो मनसिल आप इन बेर के पत्तों को लगाकर वो जो पत्ती है वो सुखाना चाहिए, और सूखने के बाद वो चिलम में भरकर पीते हो तो 3 दिन में आपको कौन सा भी प्रकार का अगर खांसी रहेगा तो उसमें आराम मिलेगा। अगर आपका यानी दांतों में दर्द है तो इसका जो क्वाथ मैंने आपको बताया, जो सफ़ेद कत्था निकलता है, जीरा एवं थोड़ा सा शक्कर, ये समान मात्रा में लेकर ये पीस कर जिस आपका दांत में दर्द है वहाँ रखिए, और जो लार जो है वो बहने दीजिए, तो उससे जो दांत का दर्द है उसमें आराम मिलेगा। बेर का दातून हमारे दांतों के लिए बहुत अच्छा रहता है, बढ़िया रहता है। हमारे पूर्वज इसका इस्तेमाल करते थे। इससे मुंह के छाले भी नहीं होते थे और दांत और मसूड़े भी मजबूत रहते थे। इसका और भी एक उपयोग है, जैसे कि अगर जो योनि जो है, योनि कुमारी के जैसी होने के लिए इसका बेर की जो छाल है वो, और ये जो अनार की छाल और हिरडा और जो फिटकरी थोड़ी और मायफल, ये सब समान मात्रा में लेकर
इनका जो कपड़ छान कर चूर्ण करावे और वो चूर्ण थोड़ा पानी में घोलकर जो योनि का अंग है उसमें आधा इंच तक ऐसे अंदर से लगाने से अगर यानी डिलीवरी के बाद भी जो योनि ढीली पड़ जाती है वो भी कुमारी के जैसी वो अवड़ा और घट्ट यानी संकोच उसका हो जाएगा। बेर का तंत्र में भी उपयोग होता है। बेर पर जो लाख लगती है वो सबसे बढ़िया लाख मानी जाती है और वो लाख अगर आप घर में लाकर जलाते हो तो जो भी नेगेटिव एनर्जी है वो दूर हो जाती है, जो वातावरण शुद्ध होता है, घातक बैक्टीरिया रहते हैं वो नष्ट हो जाते हैं। बेर का बहुत ही धार्मिक महत्व भी है। देखो बेर जो है वो बेल का जो पत्ते है वो हमारे पूजा पाठ में भी उपयोग किए जाते हैं, इससे इसका धार्मिक महत्व भी समझ में आता है। धन्यवाद। वृक्षेभ्यो हरिकेशेभ्यः पशूनां पतये नमो नमः सस्पिञ्जराजत्विषीमते पथीनां पतये नमो नमो बभ्लुषाय विव्याधिनेन्नानां पतये नमो नमो हरिकेशायो पवीतिने पुष्टानां पतये नमो नमो भवस्य हेत्यै जगतां पतये नमो नमो रुद्राय तथा विने क्षेत्राणां पतये नमो नमः सूताय हन्त्याय वनानां पतये नमो नमो रोहिताय स्थपतये वृक्षाणां पतये नमो नमो मन्त्रिणे वाणिजाय कक्षाणां पतये नमो नमो।